नमस्कार मेरा सम्पूर्ण दर्शक महानुभावहरू हजुर सबैलाई नयाँ वर्षको धेरै धेरै शुभकामना दिन चाहन्छु है र हजुरहरू समक्ष फेरि एउटा नयाँ भिडियो लिएर म उपस्थित भएको छु। आशा साचेको छु हजुरहरूले यस भिडियोलाई माया गरिदिनुहुन्छ, मन पराइदिनुहुन्छ पनि। सो गाइज विदाउट वेस्टिङ एनी टाइम लेट्स गेट इन्टु द भिडियो। Actually, I'm a YouTuber, okay? And recently, it's been 6 months that I've started a YouTube channel, and because of due to some things, I was not able to continue with the thing. So I've just started now, and you guys are the first one with whom I'm starting my new video. Oh. So today I'm gonna sing 2 songs for you guys, and which will be एक प्यार का नगमा है and another one beautiful song. अगर आप लोगों को कुछ पता है तो मेरे साथ में साथ दीजिएगा, अगर आप लोगों को पता नहीं है तो क्लैपिंग में साथ दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। कुछ पाकर खोना है, थोड़ा लाइट दिखा देंगे क्या मेरे को? कुछ खो कर पाना है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है। चलिए साथ में गाते सभी। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ, तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ, तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। Thank you so much everyone for watching the video. Hope you enjoyed the video. If you liked the video, then please don't forget to subscribe the channel and to hit that bell icon to watch more interesting videos. Till then, swasth rahnos, khushi basnos. We'll be catching you all with the next video. Take care. Bye bye.